अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। ये हमने एक इन्वर्टर मंगवाया है इस्लामाबाद से। सोलर मैक्स का इन्वर्टर है, इस्लामाबाद से मंगवाया है। अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि कैसे है इन्वर्टर। सोलर मैक्स है 3 किलो वाट का, 3.2 किलो वाट। तो इसको देख लेते हैं। R4 सीरीज है सोलर मैक्स की। ओके है, लेकिन अब देख लेते हैं कि कंडीशन कैसी है इसकी। तो ये रहा हमारा इन्वर्टर सोलर मैक्स। ये है 3.2 किलो वाट का, 24 वोल्ट है। बैटरी के DC 24 वोल्ट होते हैं। इस फिगर से हमें पता लगता है कि इन्वर्टर के कितने किलो वाट का है और कितने वोल्ट में है और क्या क्या इसका प्रोग्रेस है। तो ये इसकी MPPT रेंज है, देखें आप नीचे लिखी हुई MPPT रेंज। इसकी ये रेंज है 120 से 450, मतलब 120 वोल्ट होंगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा सोलर से, और 450 से हाई होंगे तो ये एरर पे चला जाएगा। 24 वोल्ट है और 150 एम्पेयर तक बर्दाश्त करता है। 50 हर्ट्ज़ हैं इसके, और 13 एम्पेयर बर्दाश्त कर सकता है ये आउटपुट के। ये रहा हमारा सोलर इन्वर्टर सोलर मैक्स। तो चलें फिर हम चलते हैं, इसको लगा के फिर आपको वीडियो दिखाते हैं।